दोस्तों आज मैं अनबॉक्सिंग करने जा रहा हूँ मोबाइल चार्जर टाइप सी केबल की। चलिए शुरू करते हैं। और ये मैंने अमेज़न से मंगाया है। बहुत ही छोटा सा प्रोडक्ट है। ये जिंक टेक्नोलॉजी से है। 2.0 एंड केबल की जो लेंथ है वो 3.2 फीट है, यानी तकरीबन 1 मीटर। चलिए सील ओपन करते हैं इसकी। इसमें एक छोटा सा कार्ड मिला है, हैप्पी कार्ड। और इसमें एक केबल है। केबल का कलर काफ़ी अच्छा है, सिल्वर में है। और ये पूरा नाइलॉन का है। बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है इसकी। कुछ टाइम यूज़ करके मैं इसका रिव्यू करूँगा। रिव्यू को वीडियो में जल्दी अपलोड करूँगा। अगर आपको मेरी अनबॉक्सिंग अच्छी लगी प्लीज़ लाइक एंड शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिए मेरा चैनल। थैंक यू सो मच।